आप में हिम्मत है तो बताओ, इसे कट करने के बाद क्या निकलेगा, केक या सोप? जिसे लगता है केक निकलेगा कमेंट में सी लिखें, और जिसे लगता है सोप निकलेगा वह कमेंट में एस लिखें। काट के देखते हैं किसका आंसर सही निकलता है। वीडियो को देखने से पहले मुझे देखकर इग्नोर मत करना। इस बार जो भी एग्जाम में पास होना चाहता है मैं पास कर दूंगी, मगर मेरा भी एक काम करना होगा। तुम्हें इस वीडियो को एक लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करना होगा और 5 सच्चे मित्र को शेयर करना होगा। और मेरे बेटे जाते जाते कमेंट में सरस्वती माँ लिख दो। यह तो केक निकला।